हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आजकल सर्दियों का मौसम चल रहा है और ज़्यादातर इस मौसम में लोगों को सर्दी, ज़ुकाम, गला खराब और नज़ला, बहती नाक और गले में जमा हुआ कफ जैसी परेशानियां बनी रहती हैं। तो आज हम इन सब को ठीक करने के लिए एक रेमेडी बनाएंगे जो है बेसन का पाना। इसे आप बेसन का शीरा भी कह सकते हैं। तो आइए बना लेते हैं बेसन का पाना। इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है और अब मैं इसमें डालूंगी 2 चम्मच देसी घी। ये पाना हमें देसी घी में ही बनाना होता है। तो घी गर्म हो जाएगा तो हम इसमें बेसन डालेंगे। घी गरम हो रहा है तो अब मैं इसमें डालूंगी 2 चम्मच बेसन। जितना आप घी लेंगे उतना ही बेसन लेना है। तो 2 चम्मच भर के मैंने घी लिया था और 2 चम्मच भर के मैंने बेसन ले लिया है। अब इसे मैं बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाऊंगी जब तक कि इसका कलर चेंज हो जाए और इसमें बहुत अच्छी सी एक खुशबू आनी शुरू हो जाए। और साथ साथ हम इसे चलाते भी रहेंगे ताकि ये तले पर ना लगे। गैस का फ्लेम आप बिल्कुल लो रखेंगे वरना ये बेसन बहुत जल्दी जल जाता है। तो अब देखिए बेसन अच्छे से पक गया है। इसका कलर भी चेंज हो गया और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है इसमें से। अब इसे सिर्फ 1 मिनट में और पकाऊंगी और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी 2 ग्लास दूध। दूध डालने के बाद हमें इसे कम से कम 5 से 7 मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाना है। तो अब मैं इसमें ऐड करूंगी चीनी। मैं यहाँ बहुत कम चीनी डाल रही हूँ, सिर्फ 2 चम्मच चीनी ऐड की है। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी डाल सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काट के रखे हैं। मैंने काटे हैं बादाम, काजू और पिस्ता। अब इसे भी मैं इसमें मिक्स करूंगी। आप अपनी मर्जी से कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें अच्छे से 4 से 5 उबाल आने देंगे। तो यहाँ देखिए उबाल आने शुरू हो चुके हैं। तो बीच बीच में चलाते रहेंगे। यहाँ इसे पकते हुए 5 से 7 मिनट हो चुके हैं और देखिए साइड्स पर ऊपर घी आना शुरू हो गया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे गरम गरम हम ग्लासेस में सर्व करेंगे। तो लीजिए तैयार हो गया है बेसन का पाना। बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही हेल्दी भी है। जब भी आपको छींके या नज़ला जुकाम हो तो आप इसे ज़रूर पिएं। इससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा ये पीने में। तो आप भी ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।